बात मेरे जेहन में आई कि हम कहते हैं कि जी एवरीबॉडी इज इम्पोर्टेंट। एक बंदे से जो कंपनीज होती है ना, मतलब कि जो ऐसे सुना सुनाई बात है, ठीक है नहीं, कहते हैं कि वो एक बंदे पे भी चलती होती है कि एक बंदा उसके अंदर ऐसा होता है जो इतनी ज्यादा, यानी कि ना जी, वो डेडिकेटेड कह लें या मतलब कि पागल कह लें, या मतलब कि वो ऐसा होता है कि जो जिसको दिन रात का नहीं पता होता, वो काम कर रहा होता है। ठीक है, अगर एक बंदे से ऊपर जा सकती है ना, तो एक बंदे से नीचे भी आ सकती है। ठीक है, ये मेरे जहन में ऐसी आई सारी बात है। अगर एक बंदे से ऊपर जा सकती है तो एक बंदे से नीचे भी जा सकती है। तो इसलिए आपने वो जो मतलब कि बंदा एक बंदे से ऊपर जा रही है उसकी भी केयर करनी है, ताकि वो बंदा जो है वो डीमोटिवेट ना हो, वो मतलब उसका कोई हेल्थ लॉस ना हो, या उसकी उसकी कोई मतलब कि मतलब हमारी तरफ से कोई कुताही ना हो कि वो मतलब कि ऐसा हो। और जो बंदे से नीचे आ सकती है उसकी भी केयर करनी है। ठीक है, और वैसे हमारी कंपनी में कोई ऐसा पर्सनालिटी क्लैश नहीं है, अल्लाह ताला का शुक्र है। ठीक है, लेकिन फर्दर मोर आपने इसके ऊपर मजीद करनी है ताकि टोटली। हाँ, एक और बात मेरे जहन में आई। देखिए, आप लोग जब आप लोग किसी के पास चल के जाते हैं ना, दफ्तर में बहुत फासला कम है, दफ्तर में फासला बहुत कम है। एक बंदा है वो भेज रहा है जी, मैंने ये बात अपराना जी बता दी है सेल वालों को, साकब को, उसको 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 है ना। अगर वो उसके पास 2-3 मिनट निकाल के चल के चला जाता है, उसको बताता है कि यार ये कैश का मामला है, ये फिनांस का मामला है, ये जो जो क्यूरीज आती हैं, तो बहुत बड़ा ज़्यादा इफेक्ट आता है। आपको उसकी भी प्रॉब्लम का पता चल जाता है कि यार इसका ये मसला है। ठीक है, ब्रोकर आगे से ये कह रहे हैं, ये फिनांस वाले ये कह रहे हैं, अजीम साहब ये कह रहे हैं। ठीक है, मतलब कि अगर चला जाएगा तो उसका भी बेनिफिट होगा, उसकी आपस में कम्युनिकेशन भी बनेगी, और हम एक दूसरे के लिए हेल्पफुल भी साबित होंगे। ये पक्की बात है। जब हम कहते हैं ना इंट्रा डिपार्टमेंटल कम्युनिकेशन, तो वो यही है कि हम एक दूसरे की बात को सुनते हैं और एक दूसरे के लिए हेल्पफुल साबित होते हैं। हेल्पफुल साबित होना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर एक बंदे की आपकी हेल्प से उस बंदे की काम बेहतर हो रहा है, उसकी अप्रिसिएशन हो रही है, तो उससे उसमें आपका कोई नुकसान नहीं है। और ये कभी नहीं हो सकता कि एक बंदे की अप्रिसिएशन हो रही हो तो दूसरे की ना हो। मतलब दुनिया में ऐसे नहीं है, ये तकड़ी है ना, ऐसे नहीं है। पानी की तरह है, पानी में से आप जितना मर्जी पानी निकाल लें ऐसे हो जाता है फौरन। तो ये ऐसा नहीं होता हो सकता कभी भी कि किसी बंदे की आपके निचले वाले बंदे की अप्रिसिएशन हो रही है और आपकी ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता ना। ठीक है, एक डिपार्टमेंट की हो रही है आपकी नहीं हो रही, इंटरलिंक है सब कुछ। तभी हम कहते हैं कि एक दूसरे के साथ बंधे हुए हैं, जुड़े हुए हैं सारे डिपार्टमेंट। ठीक है ना, तो हेल्पफुल जो है ना वो मतलब कि उससे अपना ना बेहतरी आएगी। फिर आप नोट करते हैं कि यार इस बंदे के अंदर ना ये वीकनेस है, तो उसको मतलब कहना जी पॉइंट आउट करना है। तो उसको आपने देखना है कि किस वक्त आपने पॉइंट आउट करना है। ठीक है, जब वो आपके पास आया है उस वक्त करना है, या आपने जब उसके पास जाना है उस वक्त करना है, या लैदगी में करना है। ये आपने उस बंदे को देखते हुए उसकी नेचर, उसकी पर्सनैलिटी, उसकी हैबिट्स, उसकी लिसनिंग, उसकी ऑब्जर्व करने की पावर, ये सारी चीज़ें आपने नोट करके, लेकिन ये नहीं है कि आप उसको पॉइंट आउट ना करें, क्योंकि आपको पता चल गया कि ये खामी जो है ना ये हो सकती है, ये मिस्टेक हो सकती है, तो आपने उसी वक्त उसको कहना है, ना कि वो मिस्टेक हो जाए फिर कोई फायदा नहीं है। जाती जिंदगी में कोई मतलब कि कुछ चैलेंजेस आ जाते हैं, इंसान है ना, आ जाते हैं, तो आपने वो भी शेयर करने हैं, ना कि दिल में रख रखने हैं। ठीक है, मतलब कि आपको परेशानी है कोई, ठीक है, तो वो शेयर करनी है ताकि उसका हम मिलकर हल निकाल सकें। ठीक है, उसमें शेयरनेस नहीं करनी। ठीक है, ना कि आप गैर मुतल्लका बंदे को शेयर करते जा रहे हैं। ठीक है, मतलब कि किसी और बंदे को मतलब कि शेयर, ऑफिस बॉय को शेयर, यार आज मेरा यार बड़ा मसला हो गया यार है वाला, ठीक नहीं, नहीं, वो अपने एचओडी से करें, या मेरे से करें, या इरफान साहब से करें, या अपने मतलब कि उस बंदे से करें जो आपका उसका हल निकाल सकता है। ठीक है, और ये ज़रूरी है। हाँ, तो अब वो कैसा भी है, मतलब कि ये देखिए ना, सारा दिन तो आप इधर रहते हैं, सोने के लिए मतलब गाड़ी जाता है, तो वो इधर ही फिर डिस्कस करना चाहिए ना, अच्छी बात है। ठीक है, हाँ, जो मसला आप समझते हैं कि ये नहीं डिस्कस करने वाला, वो ना करें। ठीक है, मतलब कि जो भी काम है वो आपकी हेल्थ से ही रिलेटेड है। अगर आप कहते हैं कि जी मेरे पास तो टाइम नहीं है अपनी हेल्थ को देने के लिए, ठीक है, तो वो चूज़ा फार्म में ज़्यादा डाल लें ना, तो चूज़ा जो है ना वो अपनी जगह बना लेता है। कैसे बनाता है? मर के वो 35,000 चूजा डाले 30 वाले फार्म में, तो 5,000 मर जाता है, जगह बन जाती है। तौर पर अपने डीओसी पर, अपने चूजे पर, अपनी फीड पर, अपनी मैनेजमेंट पर, अपने वेट पर, अपनी
जो फार्म के अंदर सर्विसेज हैं, सर्विसेज एक ऐसी चीज़ है, देखें आप लोगों का काम सबका मेजर किया जा सकता है, ठीक है, मतलब कि अकाउंट का काम, फिनांस का काम, ऑडिट का काम मेजर किया जा सकता है कि यार ये आपने तो ये काम सही नहीं किया। तो जो सर्विसेज हैं उसका काम कैसे मेजर होगा, ठीक है ना। सर्विसेज को मेजर करना आसान नहीं। आप कैसे कहेंगे किसी डॉक्टर को आपने मुझे सही चेक नहीं किया, होगा भाई मैंने तो सही चेक किया, ये आपको दवाई भी दे दी है, ठीक नहीं। आप महीने के बाद आए थे, मुझे राम ने कहता ये आपको वो राम आ गया, आपको कोई और मसला हो गया है यानी आप ना सर्विसेज को मेजर नहीं कर सकते, बड़ा मुश्किल है, कर तो सकते हैं ये नहीं है, मतलब मुश्किल काम है सर्विसेज को मेजर करना, ठीक है। तो वो सर्विसेज वाला शुबा है, इसलिए ना हमने उनको सिलिटेट करना है। उनका जो काम, एक बंदा आपसे सैलरीज लेने आया है, आपको समझ आ गई जो मैं कहना चाह रहा हूँ, सैलरीज लेने आया, आपने उसका काम विद इन नो टाइम करना है, अपनी तरफ से वो बैठा रहे आपके पास, ठीक है। आपने उसको कहना है कि जी हमारा आपका काम खत्म हो गया है, अब आपने बैठना तो अपनी खुशी से बैठना है, कोई मसला नहीं हमें, ठीक है। टीम का मतलब है उस काम के लिए अगर फॉर एग्जाम्पल कैश फ्लो है तो साकिब ने अगर डेवलपमेंट करनी है तो साकिब ने अपने साथ साथ परचेज डिपार्टमेंट की डेवलपमेंट करनी है और रिकवरी डिपार्टमेंट की डेवलपमेंट करनी है, क्योंकि जब तक ये उनको डेवलप नहीं करेगा तो वो इसको नीचे खींचते रहेंगे। तो इसने ऊपर जाना है तो साथ साथ उनको भी डेवलप करना है, उनको डेवलप करेंगे तो तीन ऊपर जाएंगे। अदरवाइज अकेला बंदा उनको डेवलप नहीं करेगा तो क्या करेंगे, नीचे खींचेंगे। ये जितनी कोशिश करें, फॉर एग्जाम्पल इनका टास्क, हमने टास्क दिया कि आपने कैश फ्लो प्लानिंग डेली बेस पे करनी है कि आज मुझे कैश जो है इतना रिक्वायर्ड है आपने कैश फ्लो को मैनेज करने के लिए, राइट। अगर उसके साथ साथ वो अपने आप को अलाइन नहीं करते परचेज डिपार्टमेंट को या सेल डिपार्टमेंट को, तो उसके कैश फ्लो का कोई फ़ायदा नहीं है। ही हैज़ टू डेवलप दैट कैश फ्लो, और उसके लिए अपने जो दोनों मेजर स्टेक होल्डर हैं, सेल्स एंड रिकवरी एंड परचेज डिपार्टमेंट, उनको भी अलाइन करना ज़रूरी है। उनकी चैलेंजेस को एड्रेस करना, अंडरस्टैंड करना, उनका कंसेप्ट को बिल्ड करना। अगर फॉर एग्जांपल जैसे अभी बहुत ज़्यादा बजट्स की वजह से गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा जो है वो चेंजेस ला रहे हैं टैक्सेस में, रेगुलेशंस में, अगर वो रेगुलेशंस हैं वो उससे जो नदीम साहब हैं वो एजुकेट नहीं करेंगे कि इस सेल्स एंड टैक्स या ये रेगुलेशन, इसका इम्पैक्ट हमारे बिजनेस पे कैसे है, तो खाली हमें कहते रहें, मुझे कहते रहें, डॉक्टर साहब को कहते रहें सर ये हो रहा है, सर ये वो हो रहा है, लेकिन हमने तो कुछ नहीं करना किसने, हम सब ने मिल के करना है। तो इसलिए सारे रेलिवेंट लोगों की ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट है। उसके लिए वो जो डॉक्टर साहब ने कहा है कि हर हफ्ते में एक दफ़ा, वो 3 दिन का क्यों कह रहे हैं, इस वजह से कह रहे थे कि देयर इज़ लॉट ऑफ थिंग्स टू बी डेवलप। लेकिन उसमें मेरा ये भी पॉइंट है कि जो चीज़ें हमने ट्रेनिंग लेनी है उसको हमने अपनी पार्ट ऑफ लाइफ भी बनाना है। जो हम सीखें, कोई एक चीज़ सीखें, मैं इसको कहता था कि कोई चीज़ आपके कान में पड़ी है ना, तो वो आपका नॉलेज है, आज आपको पता चल गया कि अच्छा ये भी कोई चीज़ होती है, लेकिन वो लर्निंग उस वक्त नहीं हो सकती जब वो आपकी डेली रूटीन का या आपके डीएनए का हिस्सा ना बन जाए। तो वो चीज़ लर्निंग में कन्वर्ट तभी होती है जब आपको वो चीज़ आपकी लिविंग पार्ट का पार्ट बन जाती है, यू अडॉप्ट दैट थिंग्स। तो उसको अडॉप्ट, जब एक हफ्ते में हम आधा घंटा 15 मिनट वो ट्रेनिंग करें तो उसको एक हफ्ते में, अगले हफ्ते तक ट्रेनिंग में आने से पहले वो चीज़ें हम लर्न कर चुके हों। जब वो हम अपनी उसमें लर्निंग में लेके आएंगे तो उसमें देयर विल बी लॉट ऑफ क्वेश्चंस। हो सकता है क्लास रूम, ट्रेनिंग रूम में वो क्वेश्चन ना आए, लेकिन प्रैक्टिकल जब आप करने जाएंगे तो देयर विल बी लॉट ऑफ क्वेश्चन। तो अगला सेशन होगा तो उसमें वो चीज़ें डिस्कस होंगी, राइट। तो उससे भी पता चलेगा कि जो हम ऑब्जेक्टिव्स बना रहे हैं, जो हम सिस्टम बनाते हैं, जो हम SOPs बनाते हैं, वो इम्प्रूव तभी हो सकते हैं जब उन पे हम अमल करेंगे। अगर हमने कोई SOPs बनाया है और 2 साल हो गए उसमें कोई चेंज नहीं आ रही, तो उसका एक ही मतलब है कि हम उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे। क्यों? क्योंकि ना तो हम फरिश्ते हैं, ना हमारे ऊपर कोई इल्हाम होता है। जो भी सिस्टम प्रोसेस बनाते हैं हम अपने एक्सपीरियंस से, अपने इन्वायरमेंट को ऑब्जर्व करते हैं और हम प्रोसेस बना देते हैं। और ये ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि इंसान का बनाया हुआ सिस्टम बहुत ज़्यादा देर चल सके अगर उसको हम इम्प्रूव नहीं करेंगे, क्योंकि ज़माने के साथ साथ बहुत ज़्यादा चेंजेस आती हैं। चेंजेस क्या हैं? टेक्नोलॉजी की चेंज ना हो, एक्सपीरियंस में भी चेंज आते हैं। आज मेरा एक्सपोजर लेवल यहाँ पे है, जब मैं यहाँ पे आया, मैंने पोल्ट्री इंडस्ट्री में आया था 2019 में या 2016 में, तो उस वक्त मेरा जो पोल्ट्री के बारे में मेरी जो जितना नॉलेज था, एक्सपोजर था, वो था। जो मैं इसमें इन्वॉल्व होता, मेरा एक्सपोजर बढ़ता जा रहा है। आजकल हम ब्रीडर पे काम कर रहे हैं, लेयर पे कर रहे हैं, सारी चीज़ें सीख रहे हैं, राइट।